स्पेस साइंटिस्ट, इंटेलिजेंस ब्यूरो चीफ, आईआईटी मद्रास के डायरेक्टर, एजुकेशनल एक्सपर्ट, ये सब लोग बस एक ही मिशन पे काम कर रहे हैं, वो है नीट और एनटीए एग्जाम को पेपर लीक से बचाना। नंदन नीलकनी के बारे में सबको पता चल गया होगा, जो एक्स फाउंडर है इन्फोसिस के और आर्किटेक्ट हैं हमारे आधार कार्ड के, लेकिन जिस टीम को ये हेड करेंगे वो बहुत इंटरेस्टिंग है। श्रीधर सोमनाथ, फॉर्मर चेयरमैन ऑफ इसरो, तपन कुमार डेका, फॉर्मर डायरेक्टर ऑफ इंटेलिजेंस ब्यूरो, वेंकट रमन, आईआईटी मद्रास डायरेक्टर, अनीता कारवाल, फॉर्मर सेक्रेटरी रह चुकी हैं डिपार्टमेंट ऑफ स्कूल एजुकेशन एंड लिटरेसी की, अमृतलाल मीना, सीनियर हाई एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेटर, और इन दिग्गजों को लीड कर रहे हैं नंदन नीलकनी। तो आपके क्या थॉट हैं, प्लीज लेट मी नो इन कमेंट।